आपने हा मेरा जो जिसमानी सलाम की अगर मेरा जो रूहानी होती तो मुझे बताइए आज हमारे यहां फजर की नमाज में एक आदमी आ रात मैंने ख्वाब देखा मैं अमेरिका गया अमेरिका से बर्तानिया आया बरतानिया से यूरोप घूमा उसके बाद उमरा किया उसके बाद सई की अब जब उठा सुबह बिस्तर में था कोई एतराज करेगा कोई कर भाई ख्वाब में तो होता ही रहता यह सारा अगर ये ख्वाब होता तो कोई इत करता और हुजूर ख्वाब में देखते तो क्या कोई हजूर असलाम की मेराज का इनकार करता मेराज चूंकि जिस्मानी थी इसलिए काफिरों ने इनकार किया और खुद कुरान की आयत भी यही कहती सुबह नदी असराब आबदही पाक है वो जात जो अपने बंदे को ले गया तो बंदा रू और जिसत दोनों को कहा जाता है तो हजूर अल्लाम को ये शैब मराज जो है ये रूहानी नहीं बल्कि जिसमान थी अब लोग जो इस पर एतराजात करते हैं वो बहुत तवील मसा सबसे बड़ा एतराज अहल हदीस और मेराज के मुनकरों का ये हजरत आयशा सिद्दीक फरमाती हजूर को मेराज जिसमानी नहीं रूहानी हुई इसलिए कि जिस दिन हजूर को महराज थी तो मैंने हजूर के जिसम को गुम नहीं पाया बल्कि वो तो मेरे पास मौजूद थे इसलिए हजूर आसम को मेरा जिसमानी नहीं बल्कि रूहानी लोग ये लेकर के बैठ गए किसी मोहकीिक का नाम तारीख दा होना भी बहुत जरूरी अब आप लगाइए और फरमाइए मशहूर यही है और बुखारी शरीफ वगैरह इन हदीसों से भी यह साबित अगरचे इसमें कुछ कलाम भी है छह साल की उम्र में हजरत आयशा सिद्दीखास्जूर की मंगनी हुई सब इस पर मुतफिक हैं कि जब हजूर मदीने शरीफ गए तो मदीन शरीफ में उमल मोमिन हजरत आयशा सिद्दीका की रुखसत हुई ठीक अब मुझे बताइए ये मेराज का वाक्य कहां का है खुद कुरान से पूछिए असरा हरामी असराब मस्जिदिल मस्जिद ले गया रब करीम हजूर को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा की जानी तो मस्जिद हराम कहां है मक्का मुकरमा में तो हुजूर को जब मेराज हुई तो हजरत आशा सिद्दीका तो हुजूर के घर में भी नहीं आई अब कैसे गवाही मोतबर होगी क्या हजरत कहती है हुजूर के बदन को मैंने गुम नहीं पाया तो भाई हुजूर के तो घर में वो मौजूद ही नहीं कैसे गुम पाया और आई काजी आयाज ने कलाम किया एक कौल यह है कि हुजूर को महराज इकतालीस साल की उम्र में हुई या बयालीस साल की उम्र में हुई महराज अगर मान लिया जाए इकतालीस और बयालीस साल में हुर को महराज हो हजरत आयशा सिद्दी का तो पैदा भी नहीं हुई थी वो कैसे कहती हैं कि हजूर के बदन को मैंने गुम नहीं पाया तो गवाह तो तगड़ा लाऊ जिससे पता लगे इसलिए इस पर जीरा और तादील से बहस की जाए ये हदीस तो काबिल कबूल ही नहीं कि हजर उमुल मोमिन कहते हैं मैंने हजूर के बदन को गुम नहीं पाया अब चूंकि हजरत अमुल मोमिन हमारी भी मां इस एतराज को रफा करना यह हमारा काम है अब सुनिए वह बिल्कुल सच कहती वह क्यों सच कहती हैं शेख महक्स शाह अब्दुल्क मोहदी दे रहमत बर सगिर अजीम मोहदिस जिनका विसाल एक हजार बावन हिजरी में हुआ शेख मोहिक कहते हैं कि हुजूर को चौंतीस मेराज हुई एक मेराज जिस्मानी थी और तैतीस मैराब माज रूहानी थी तो हजरत आशा सिद्दीका किसी और रूहानी महराज का जिक्र कर रही और उस एतराज़ को तुम जिसमानी मेराज पर लेकर आ रहे यहां तो उनकी गवाही मोतबर नहीं लिहाजा हजूर आलम को मेराज जो है वो जिसमानी हुई जिसके दलाइल काजी अयाज ने अपनी किताब किताब शिफा में नकल किए और फिर उसके बाद में मुल्ला अली कारी रहम उसकी शराह में बेशुमारों दलालों को और मजबूत करके बयान किया फिर उसके बाद उसकी शराह अलामा शाहबुद्दीन खिफाजी ने उसको भी बहुत शानदार तरीके से बयान किया और अहले सुन्नत के मजहब के मुताबिक पूरी इसकी तफसील शाह अब्दुल्क मोहद्दी देलवी रहमत की मदारी जो नबत में मौजूद है चलिए हमने उसको मुख्तसर निपटाया था और लोग सवालात कर लें जी फरमाइए